फूफा जी है, वो भी बरेली वाले हैं। वैसे हमें पता है कि हमारी तोंद जो है ना बहुत बाहर निकली हुई है, समझे ना कि चौराहे तक फैली जा रही है। फिर भी हम रोटी की जगह सिर्फ चावल ही खाते हैं, क्योंकि समझे ये और डिटेल में समझाएं, क्योंकि रोटी चबाने में ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है ना। मुझे छोटू क्या खाता है? गोमू भैया तो दोनों चीजें खाते हैं। नहीं सर बोलिए, वैसे छोटू क्या खाता है, रोटी या चावल? और ले दो। हाँ सर उधर से चलेगा, चलेगा, यहाँ से ले लीजिए। हम सिर्फ रोटी खाते हैं, क्योंकि रोटी खाने में ना ज्यादा सख्त मेहनत करनी पड़ती है। वैसे छोटू क्या खाता है, चावल या रोटी? गोमू भैया तो दोनों ही चीजें खाते हैं। ये बताइए फूफा जी, आप मीठे में क्या लेंगे, रसमलाई या गुलाब जामुन? दोनों। अगर छोटू दोनों चीजें खा सकता है तो हम क्यों नहीं खा सकते? और देखो, खाने के बाद यानी कि मीठा खाने के बाद हमें मीठी नींद आती है। तो आप लोग हमें बताएं कि ये छोटू का कमरा किस तरफ है? वाह क्या बात है। देखो हम जा रहे हैं सोने के लिए, कोई हमें डिस्टर्ब ना करे। सिर्फ पीछे से है ना किशोर जी के गाने चला दे, वो भी छोटी सी आवाज में। ओया थक गए, पानी रूम में पिला देना। मेहमान है, मेहमान नवाजी करनी है भैया, कोई बात नहीं। रसमलाई गुलाब चल बनाते हैं। अरे लास्ट ध्यान देना है, क्या पानी और मिठाई छोटू के साथ तो जरा हाँ साइलेंस। हाँ कोयल जी से पकड़िए। ये सर रोल मैडम ओके, मैडम रोल। देखिए दादी का ये ओके ब्लॉक। हाँ ओके, बीच में इसी में कॉम्पैक्ट कर लेना थोड़ा सा।